नमस्ते सर, मैं आलोक पांडे बोल रहा हूँ, ये इलाहाबाद से। हाँ जी। सर मैंने ना आपका ये कल वीडियो देखा था, मतलब यूट्यूब में। मैं एक्चुअली सर, मुझे क्या है, मैं 2008 में मुझे पाइल्स का ऑपरेशन हुआ था। पाइल्स का? हाँ। और फिर नहीं, वो ये क्या कहते हैं, ब्लड वाला जो हुआ था, ब्लड जाता था। नहीं, तो ऑपरेशन किस नेचर का था? पाइल्स का था? पाइल्स का जो स्टेपल करते हैं वो था या कुछ और था? हाँ, स्टेपल वाला ही था वही। हाँ, फिर उसके बाद तो सर ठीक था, मतलब कोई दिक्कत नहीं था। मतलब 2013 से फिर मुझे जो है ना, मतलब मुझे गैस बहुत फॉर्म होती थी, तो फिर वो नीचे से मतलब मेरे रिलीज होती थी। तो फिर मैं डॉक्टर को दिखाया, तो डॉक्टर कहता था कि वो आईबीएस है। तो फिर उसके बाद मैं लगातार कॉन्टिन्यूसली वो पेंटॉप और ये मतलब काफी जो उन्होंने दवाई सजेस्ट की थी गट फॉर्मेशन की, मेबास्पा और ये सब एलोपैथिक में, तो वो कॉन्टिन्यूसली मैं 3 साल तक मैं लगातार खाता रहा। तो लेकिन मैं खाता रहा, उसमें कुछ मुझे ऐसा कुछ फायदा बेनिफिट तो मिला नहीं सर। और इसके बाद फिर मैं आयुर्वेदिक में भी गया, फिर होम्योपैथिक में भी गया। तो कोई बोलता है कोलाइटिस है, हाथों में सूजन, कोई बोलता है आईबीएस है। मेरा सिग्मॉइडोस्कोपी भी हुआ है सर। तो उसमें सिग्मॉइडोस्कोपी, जो कोलोनोस्कोपी होती है ना, मतलब तो उसमें उसी का एक छोटा पार्ट होता है सिग्मॉइडोस्कोपी, मतलब कोलोन का ही एक एरिया होता है सिग्मॉइड। तो वो एनल के थ्रू जो है उसमें वो करके, तो सिग्मॉइडोस्कोपी भी हुआ, तो उसमें कुछ नहीं आया। तो वो वही डॉक्टर बोले कि भाई तुम स्ट्रेस मत लिया करो, ये मत किया करो। तो ऐसा करके मुझे कुछ समझ में नहीं आया। बोलो तुम पैसे मत मांगा करो, स्ट्रेस नहीं होगा। तो सर वही, मतलब कुछ मुझे अक्सर चक्कर क्या है ना, मुझे बीच में अब इतनी डकार आने लगी है। मतलब डकार पहले मतलब जो है। अभी आपकी एज क्या है? मेरी एज जो है 39 है। 39? हाँ। और ऑपरेशन कब बताया आपने? 2008 में। मतलब आज से 13 साल पहले 39, मतलब 26 साल की उम्र में? हाँ। तो इतना क्यों हो गया? पाइल्स कब से था आपको? पाइल्स मैं कॉलेज में था, तो वहाँ पे ही मतलब खान पान थोड़ा मतलब जैसा जो भी रहा होगा, मतलब उसके कारण ही मुझे मतलब सर पहले से प्रॉब्लम ये थी कि कॉन्स्टिपेशन का था, मुझे प्रॉब्लम है। मतलब मेरा सर हाइट जो है 170 सेंटीमीटर है। और वेट कितना है? तो वेट मेरा उस टाइम तो अच्छा था ना, अभी मेरा वेट बहुत कम हो गया, 57 के लमसम हो गया है। उस समय कितना था? तो तब तो मेरा वेट मतलब 60-65 था, बीच में 77 तक मेरा मैक्स गया है। 77 कब गया था? 77 मेरा गया था आज से 3 साल पहले तक था। तो फिर आपने क्या किया? सर मैंने हर चीज ट्राई कर ली, फिर बीच में मैंने वेट के लिए, वेट कम करने के लिए कुछ किया था? नहीं सर, मैं वेट कम करने के लिए तो मैं बस वही पानी पीता था, मतलब बॉयल वाटर ही पीता था, और ये योगा कर करके आर्ट ऑफ लिविंग और ये रामदेव का योगा, और तो लेकिन इससे धीरे धीरे ही मतलब कम होता था। आपका जब ये 77 था और ये 57 पर आया, 20 किलो कम किया, तो आपको अब बेटर लग रहा है या पहले बेटर था? नहीं सर, बेटर तो मुझे, मैं बता रहा हूँ सर वही कि अभी जब मेरा वेट जो था मतलब 67 तक था मेरा, मतलब नॉर्मल ऑन एन एवरेज जो वेट था वो एक तरीके से आप ये समझ लीजिए कि मेरा 67 था। बट फिर मैंने अभी ये बीआरसी विश्वरूप राय चौधरी का भी वो किया, क्योंकि मुझे सर क्या है ना, मतलब मुझे डकार इतनी आती थी कि मतलब आप बिलीव नहीं करेंगे। मतलब खाना खाया, उसके आधे एक घंटे बाद पूरा दिन भर मतलब डकार ही डकार। और मैं ऑफिस में जाऊं तो मुझे अपनी डकार मतलब रोकनी पड़ती थी, और वो नीचे से मेरी गैस फॉर्मिंग मतलब रिलीज ही ना हो। तो फिर मेरा उसमें खाना भी मेरा कम हो गया, मैं कुछ खा ही नहीं पाता था। तो ये मैंने बीआरसी का शुरू किया, विश्वरूप राय चौधरी का। तो वो फ्रूट वाला उनकी डाइट से सर मेरा वेट जो है ना एकदम कम हो गया। तो फिर मैं और घबरा गया, पैनिक हो गया। तो फिर मैंने ये सब बंद करके फिर मैं नॉर्मल अपना वही खाना मतलब स्टार्ट कर दिया। तो आप विश्वरूप राय चौधरी के बारे में वीडियो क्यों नहीं बनाते कि वो काम नहीं करता? नहीं सर, मैं बिल्कुल बनाऊंगा। मैं मतलब मुझे तो
सर चक्कर क्या ना, आदमी खुद में परेशान है, वो अपनी परेशानी देखेगा कि वो उनकी बनाएगा। नहीं लेकिन सर मैं आपको मेरे साथ जूम मीटिंग कर लीजिएगा, मैं रिकॉर्डिंग करके मैं डाल दूंगा। नहीं तो बिल्कुल सर, पक्का मैं बिल्कुल मतलब बनाऊंगा। कब करेंगे? मैं तो सर आप बोलिए सर, मैं तो बस आपसे ये चाह रहा था कि जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, देखिए मैंने आपका वीडियो बस कल मैं कोई आइडियाज का ऐसे यूट्यूब में सर्च कर रहा था, तो किसी में कमेंट सेक्शन पढ़ रहा था मैं। जब मैं कमेंट सेक्शन पढ़ा तो उसमें किसी ने पोस्ट किया था 1 क्योर फॉर ऑल डिजीज, आप उनका देखिए और उसमें सारे डिजीज का वो है। तो कल रात में 1-1:30 बजे तक आपको थोड़े कुछ वीडियो देखा, मुझे मोटा मोटा ज्यादा कुछ समझ में नहीं आया, उसमें आपका नंबर पड़ा हुआ था। उसमें मुझे बस एक मोटी चीज ये समझ में आई कि भाई 5 मिनट आपको लेटना है, 5 मिनट आपको जो है वॉक करना है, 5 मिनट लेटना है, 5 मिनट वॉक करना है उठने के बाद, और खाना पानी जो है आपको लगभग 200 ml जो डे 1 जो है वो। तो आज मेरा मतलब मैंने कल रात की मैं बात बता रहा हूँ, और आज सुबह मैंने ये नोटिस किया कि मैं आज मैं उठ जाता हूँ करीब 7 बजे, फिर मैं दूध लेने जाता हूँ वॉक करके, तो फिर मैं आता हूँ 8-8 बजे। तो मैंने लगभग 8:30 पौने 9 बजे मतलब ब्रेकफास्ट, मतलब आपने क्योंकि बोला कि 3 टाइम खाना है, तो मैंने यही सोचा कि भाई आज मैं खाऊंगा चाहे कुछ भी हो जाए। तो मैं एक थोड़ा सा आपका जो वीडियो था तो उसमें आपने बोला था कि नहीं भरपेट खाओ, मतलब जो भी हो जैसा भी हो, आपको मुंह अगर उल्टी होती है जो भी होता है नहीं मैं आपको नहीं खाना है। पर हाँ ठीक है, खाना है। हाँ हाँ, मतलब मतलब उल्टे वाला नहीं, पर खाना है। हाँ, तो मतलब मैंने आज पोहा वोहा बनवाया नहीं, जनरली मैं पोहा वोहा खाता ही नहीं, मतलब खाता पहले मैं सब कुछ खाता था, लेकिन अब मैं खा नहीं पाता था क्योंकि मुझे वो एसिडिटी भी बीच में होने लगी। अब ये समझ लीजिए कि मैं लगातार 7 साल से मैं पेंटॉप और डाइजीन सिरप तो मैं पी ही रहा हूँ, मतलब पेंटॉप मॉर्निंग में और डाइजीन में खा ही रहा था। तो ये सब चीजें, लेकिन मैं अभी मतलब मैं सुबह से लेकर के अभी ये 3-3:30 अभी जो 4 बज रहा है, मैं अभी तो थोड़ा सा मुझे ये जो लगा, मुझे जो फील हुआ, मैंने 8:30 बजे अपना ब्रेकफास्ट लिया, उसमें मैंने वही आधी गिलास पानी लिया, मतलब 200 ml लगभग लिए, उसी के साथ साथ में पानी भी सिप सिप करके पीता गया, और मतलब अपना पोहा भी किया। अभी मुझे क्या है ना, उसकी भूख भी लगने लगी, 1:30 बजे मुझे भूख लगने लगी। फिर मैंने पौने 2 बजे करीब, आपने बोला 2 बजे आपको खाना है, तो फिर मैंने उतना ही पानी लिया, और खाना भी जो है मतलब मैंने 4 रोटी, दाल चावल और 2 सब्जी। तो मेरे मतलब ऐसा मुझे खुद में फील हो रहा है कि मतलब हाँ यार मेरी भूख अचानक से बढ़ गई है, ऐसा लगा, और वो सिर्फ अभी 2 टाइम ही मैंने किया है। तो सर मैं वही सोचा कि मैं एक बार आपसे फोन कर लूं और पूछ लूं कि मतलब प्रॉपर प्रोटोकॉल क्या है, कैसे क्या है। अब सर मुझे ये नहीं समझ में आ रहा है कि ये IBS है, अब सर एसिडिटी भी बहुत होती है, जलन। हाँ, तो मेन बात तो है ना कि लोग बहुत पूछते हैं कि ये क्या है, तो मैं तो हर एक को कहता हूँ कुछ भी हो, आपको क्या करना है, आपको तो ठीक होने से मतलब है। हाँ सर, तो देखिए ये जितना भी क्लासिफिकेशन है सब बेकार की बातें हैं। मेन चीज होती है कोई भी बीमारी हो, चाहे डायबिटीज हो, चाहे ब्लड प्रेशर हो, हार्ट डिसीज हो, या कुछ भी हो, पाइल्स हो, आपके बाल झड़ते हो, कुछ भी हो, सबका खाना जो कनेक्शन होता है वो आपके पेट से होता है। आप खाना खाते हैं, वो डाइजेस्ट नहीं होता, उससे प्रॉब्लम शुरू होती है। ना तो हॉस्टल में रहने से कुछ होता, और ना ही कोई बाहर का खाना खाने से होता, ना मिर्च मसाले से होता, ना तली हुई चीजों से होता। जो भी आप खाएंगे वो डाइजेस्ट करेंगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। आप हॉस्टल में अकेले नहीं है, सैकड़ों लोग होते हैं, हजारों भी हो सकते हैं, पर सबको पाइल्स नहीं होती। करेक्ट। ठीक है, तो बेसिकली आपके और दूसरे के लाइफस्टाइल में क्या प्रॉब्लम होता है। सबसे ऊपर पानी पीने के बारे में जो लेक्चर देते हैं रामदेव और बिस्कुट रॉय चौधरी, जो बताते हैं, उस सब का ही प्रॉब्लम है कि वो लोग किसी का फीडबैक लिए बिना ही करते हैं। जो उनको समझ में आता है, जिससे उनको पैसे मिलता है, वो एक ब्रांड खड़ा करते हैं, फिर उस ब्रांड के हिसाब से पैसे लेते हैं। दे आर लीस्ट कंसर्न कि लोगों को क्या हो रहा है। ठीक है, आप बिल्कुल रॉय चौधरी के किसी से बात करेंगे तो कोई इतनी बात सुनेगा भी नहीं, और आपको टाइम भी नहीं देगा। आप किसी डॉक्टर को 1000 रुपए दोगे तो वो भी टाइम नहीं देगा, वो तो 1 मिनट में आपको पर्चा मार के बाहर कर देगा। तो एनीवे, कमिंग बैक टू प्रोटोकॉल आप ठीक जा रहे हैं, 8-2-8। और दूसरा प्रोटोकॉल है खाने के साथ पानी पीने का, और उसमें चेंज ये होता है कि हफ्ते में 1 दिन पानी का इंटेक बढ़ाना होता है। जब आप 3-3.5 लीटर पानी पीते हैं, 1-1 गिलास एवरी आवर। ओके। और जो वॉक एंड रेस्ट का प्रोटोकॉल है, उसमें है कि आपको स्प्रेड करके करना है, लगातार नहीं करना। स्प्रेड करने का मतलब हो गया कि आप कोशिश करें कि हर 1 घंटे में आप 5 मिनट चलें और 5 मिनट लेट जाएं। अब ये ऑफिस में पॉसिबल नहीं होगा, तो ऑफिस में 1 घंटे बाद, 2 घंटे के बाद
5 मिनट चलने का कुछ मौका ढूंढिए और चल लीजिए, और बाकी तो बैठ के काम होता होगा ऑफिस में। हाँ हाँ हाँ। अब रह जाता है घर में, जितनी देर घर पर है उसमें क्या करें कि आधा घंटा हर आधे घंटे 40 मिनट के इंटरवल पर 5 मिनट चल के 5 मिनट लेट जाए। 5 मिनट की जगह 10 मिनट भी हो सकता है। आप जैसे बता रहे हैं आप 7 बजे उठते हैं, तो आप क्या कर सकते हैं कि अलार्म लगा के 5 साढ़े 5 उठ जाइए, 5 मिनट चले और फिर दोबारा से सो जाइए 1 घंटा 40 मिनट वॉट एवर इट बी। फिर उसके बाद 5 मिनट उठिए, 5 मिनट के बाद फिर दोबारा से जरूरी नहीं कि 5 मिनट ही लेटना है, आप ज्यादा भी लेट सकते हैं। जैसे सुबह आप अपने टाइमिंग को एडजस्ट कर रहे हैं, इसी तरीके से रात को कर सकते हैं कि रात को आप 10 या 11 बजे सोते हैं तो आप थोड़ा सा पहले लेट जाइए और 5-5 मिनट का ये 5 मिनट चलने के बाद आधा घंटा लेट जाइए और 10 बजे की जगह 12 बजे सो जाइए। नहीं सर, वो ये वॉक एंड रेस्ट वाला ये तो मैं कर लूंगा। हाँ। क्योंकि अभी तो सर क्या है ना, मतलब कोई इश्यू नहीं है, अभी तो सर वर्क फ्रॉम होम ही चल रहा है, कोई ओके दिक्कत नहीं ओके है। ओके ओके। तो इसलिए अभी ऐसा कोई, लेकिन सर मुझे बस ये था कि जो प्रोटोकॉल आपके एक्चुअल में है, तो वो आपकी जो वेबसाइट में जो है वो ही अपडेटेड वाला है ना, तो मुझे वही फॉलो करना है, जो कि वो उसमें डे 1 पे थोड़ा सा चेंज ये होता है, उसमें डे 1 डे 2 तो सिर्फ उसके लिए लिखा हुआ है क्योंकि लोग कंफ्यूज बहुत होते हैं, पूछते बहुत छोटी छोटी बातें पूछते हैं। तो इसमें बेसिकली क्या है कि आपको खाने के बीच में, मील्स के बीच में गैप रखना है। पानी पीने के 2-3 सिस्टम है, उन तीनों को आप बदलते रहना होता है। पहला तो खाने के साथ, अगर आप बहुत देर से खाने के साथ पानी नहीं पी रहे थे, नहीं पी रहा था सर, मैं एक्चुअली क्या करता था, मैं खाने के 1.5 घंटे बाद 2 घंटे बाद ही पीता था मैं, और पानी का मेरा इंटेक मतलब आप दिन मेरे भर। को आधे घंटे बाद कॉल कर लोगे? मुझे कोई प्री शेड्यूल्ड जूम मीटिंग था तो मैं उसको अटेंड कर लूँ, फिर आप कर लीजिए। श्योर सर, श्योर सर, श्योर सर, कॉल आ रही है। थैंक यू। ठीक है, थैंक यू सर, थैंक यू। हेलो हेलो हाँ जी। ये बात हुई थी वो फास्ट ट्रैक के लिए बिना आरती के। तो हाँ, सॉरी मैं उसका नहीं कर पाया, अभी मैं करके बताता हूँ आपको 2 मिनट में। ठीक है कोई बात नहीं।